ये इस वक्त जो है कोई 6:30 के बाद का टाइम है, मगर ये भी जो है होने वाली है। और ये यहाँ पे दोबारा बारिश स्टार्ट हो गई है। पहले जो है ये पानी आया नहीं, बहुत बार आवा था, दोबारा से स्टार्ट हो गई है। बिल्कुल काले काले बादल आए, उसके बाद ये तेज बारिश शुरू, ये सब पानी भरा हुआ है।